हेलो एवरीवन, मैं हूं रोशन और स्वागत है आप सबका रीडिंग नॉलेज इन अपडेट्स में। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं देश के कुछ चुनिंदा सितारों के बारे में जिनके लग्जरियस लाइफस्टाइल के चर्चे चारों ओर फैले रहते हैं। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री पिछले 100 वर्षों से दर्शकों का मनोरंजन कर रही है। ऐसे में इससे जुड़े कलाकार की प्रसिद्धि और कमाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। हमारी फिल्म इंडस्ट्री देश की सबसे अमीर इंडस्ट्रीज में से एक है। बॉलीवुड के कलाकार एक शाही जीवन व्यतीत करते हैं। उनके लाइफस्टाइल में एक से बढ़कर एक महंगी कारें, डिजाइनर कपड़े, आलीशान घर शामिल हैं। इतना ही नहीं, वो देश विदेश में अपने परिवार के साथ महंगे महंगे ट्रिप्स पर जाना और शानदार पार्टीज करने का आनंद भी लेते रहते हैं। इतनी आलीशान जिंदगी जीने वाले हमारे कुछ बॉलीवुड स्टार्स के पास तो अपनी प्राइवेट जेट और प्लेन भी है। आजकल सिनेमा इंडस्ट्रीज में प्राइवेट जेट रखना एक स्टेटस सिंबल भी माना जाता है। तो चलिए, आज इस रिपोर्ट में हम आपको कुछ ऐसे सितारों के बारे में बताने वाले हैं जिनके पास अपनी खुद की प्राइवेट जेट है। दोस्तों, प्राइवेट जेट रखने वाले सितारों की लिस्ट में पहला नाम है प्रियंका चोपड़ा का। देसी गर्ल के नाम से मशहूर प्रियंका चोपड़ा आज न केवल बॉलीवुड में बल्कि हॉलीवुड में अपनी एक अलग पहचान रखती हैं। इनकी शोहरत किसी भी स्टार से कम नहीं है। ऐसे में इस लिस्ट में प्रियंका का नाम शामिल न हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। हॉलीवुड में अपने नाम के सिक्का जमा चुकी एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा के पास एक अपना प्राइवेट प्लेन है जिसमें वो अक्सर अपने पति के साथ घूमती फिरती है। दूसरे इस लिस्ट में अगला नाम है शिल्पा शेट्टी कुंद्रा का। बॉलीवुड की फिटनेस क्वीन यानी कि अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पास भी अपना एक प्राइवेट प्लेन है। बिजनेसमैन पति होने के बावजूद शिल्पा ने यह प्लेन अपने ही पैसों से खरीदा था। इसमें वो अक्सर अपने फैमिली के साथ वेकेशन पर जाती हुई नजर आती है। तीसरे नंबर पर है शाहरुख खान। बॉलीवुड के बादशाह यानी शाहरुख खान के फैन देश विदेश में फैले हुए हैं। इनकी फ़ैन फॉलोइंग इतनी है कि उनका एक झलक पाने के लिए लोग बेताब रहते हैं। इतने लोगों के चहेते शाहरुख खान का नाम तो इस लिस्ट में होना बनता है। शाहरुख खान भी एक प्राइवेट जेट के मालिक हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके इस प्लेन की कीमत तकरीबन 350 करोड़ रुपए है और वो इसका इंटीरियर किसी आलीशान घर जैसा है। यकीन न हो तो आप एक नज़र खुद से भी देख सकते हैं। इस लिस्ट में अगला नाम है अजय देवगन का। अभिनेता अजय देवगन के पास भी अपनी एक प्राइवेट जेट है। बॉलीवुड के सिंघम 6 मीटर हॉकर 800 प्राइवेट जेट के मालिक हैं। वह इस जेट का इस्तेमाल अपने फैमिली टूर या फिर बिजनेस टूर के लिए किया करते हैं। दोस्तों, लिस्ट में अगला नाम है अमिताभ बच्चन का। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन भी एक प्राइवेट जेट के मालिक हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमिताभ भी इस प्राइवेट जेट का इस्तेमाल एक शहर से दूसरे शहर शूटिंग पर जाने के लिए करते हैं। सोशल मीडिया पर अमिताभ की इस प्राइवेट जेट की तस्वीरें भी देखी जा सकती हैं। उनका यह जेट अंदर से किसी होटल की तरह लगता है। फिर आता है बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार। बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता अक्षय कुमार के पास भी 260 करोड़ रुपए का एक प्राइवेट जेट है। अधिकतर अक्षय अपने इस प्लेन से ट्रैवल करते नजर आते हैं। एक नॉर्मल इंसान की तरह रहने वाले खिलाड़ी कुमार का यह प्लेन काफ़ी स्टाइलिश है। और अंत में आते हैं ऋतिक रोशन। बच्चों और पूर्व पत्नी सुजैन खान के साथ समय समय पर कभी गोवा तो कभी यूरोप में छुट्टियां मनाते नजर आने वाले ऋतिक रोशन भी अपने निजी विमान के मालिक हैं। वो अपने काम के सिलसिले में ज़्यादातर इस प्राइवेट जेट का ही इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, इसी के साथ हमारे आज की ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली बार किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।